to me, click. हेलो गाइस, सो वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल टाइगर ऑफिशियल। गाइस, तो आज हम खेलने वाले हैं इंडियन ट्रक। ये हमारी गाड़ी है, तो यहाँ पर अब इस गेम को हम खेलने वाले हैं। गाइस, ये हमारी ट्रक है जिसको हम सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट, उसके बाद ऑफ रोड, उसके बाद फ्री लेवल पर। गाइस, इस हम गेम को बहुत ही मज़ेदार तरीके से पूरे जोश के साथ। गाइस, ये हमारी लैम्बोर्गिनी है जो यहाँ पर शिफ्ट हो गई, और यहाँ पर जो ये डब्बा बॉक्स है ये इसमें चला जाएगा। गाइस, ये हमारी लैम्बोर्गिनी चल पड़ी है। गाइस, यहाँ पर चेक पोस्ट है, यहाँ पर रुकना पड़ेगा वरना रुक जा भाई, जल्दी जल्दी चेक करो, हमको जाना है। गाइस, ये हमारी लैम्बोर्गिनी अब चलने वाली है कुछ ही समय में। Thank you for your time. ओके, नो प्रॉब्लम। ओके, लेट्स गो। गाइस, हमारी लैम्बोर्गिनी चल पड़ी है अपनी रफ्तार, अपनी मंजिल की ओर। चलो चलो गाइस, यहाँ पर थोड़ा सा धीरे होना पड़ेगा वरना सारे के सारे बॉक्स जो बाहर गिर जाएंगे। उसके बाद आप गेम को फिर से रिस्टार्ट करके खेलना पड़ेगा। धीरे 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 थोड़ा सा बैक लेके आपकी ओर अब हम रास्ता को हमारी गाड़ी में चल रही है। यहाँ पर सारे डब्बे को फोड़ते हुए ओ गाइस, कितना लंबा रास्ता है, पतला है। और हमारी फेरारी जो चल चुकी है। गाइस, यहाँ पर देखो आप, कितना पतला पतला रास्ता है। और अभी तो गई थी हमारी मोटरसाइकिल ट्रक। हम आ चुके हैं, इस लेवल को हमने पार कर लिया है और हम इस पर नेक्स्ट करेंगे। फिर से अगला गेम स्टार्ट करेंगे, 4 लेवल। गाइस, अब हम फिर से गेम स्टार्ट कर दिए हैं। उसके बाद हम इसमें बॉक्स भरेंगे, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये हमारे पास लकड़ी है जो यहाँ पर अपलोड हो रहा है। अपलोड हो गया, अभी हम इसको फैलाएंगे। भाई खुल जा सिम सिम। ये हमारा गाड़ी जो खुल गया है, इस बुलबुले को फोड़ते हुए हम अपनी गाड़ी को आगे बढ़ा रहे हैं। आगे पुलिस भाई साहब जी रुके हुए हैं, यहाँ चेक करवाना है गाड़ी। गाइस, अब गए, अब बच गए। एक भी लकड़ी गिर जाता गाइस तो खेल खत्म, पैसा हजम। भाई जल्दी चेक करो। Thank you for your time. ओके Truck ओके, is नो okay. प्रॉब्लम, थैंक यू। गाइस, अब हम दूसरे रास्ते की ओर से जा रहे हैं। ये हमारा रास्ता चल पड़ा है। भाई म्यूजिक प्ले करो। गाइस, ये हम ब्रिज को पार करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। थोड़ा सा पीछे लेते हुए हम अपनी गाड़ी को आगे बढ़ाएंगे। चलो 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 चलो, लेट्स गो। एक भी लकड़ी गिरना नहीं चाहिए।
चलो देखते हैं। ओ बच गई गाइस, बच गई। बुलबुले खुद जा। ये गाइस बड़ा ही लंबा सीढ़ी है भाई। भाई जल्दी जल्दी चलो, हमारी मंजिल रात रही है। और थोड़ा सा बैक ले लो, उसके बाद लेफ्ट प्ले। गो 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 गाइस, हम अपने मंजिल की ओर आने वाले हैं। गाइस अब हम अपने लेवल को पार कर चुके हैं। तो गाइस इस वीडियो के बाद हम अगले वीडियो में मिलेंगे। गाइस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करिएगा।